ठाकुर जी को 11 वर्ष का समय नजदीक आ रहा। भगवान सुखदेव कहते परीक्षित ठाकुर जी को भी याद आ गया, अब मुझे ब्रज छोड़कर जाना है। और एक बात बंधु ध्यान रखना, जहां बहुत सुख है वहां बहुत दुख भी आएगा, जहां संयोग है वहां वियोग आएगा। तैयार रहना। ब्रजवासियों ने बहुत सुख होया, 11 वर्ष तक ऐसा सुख पाया। उस सुख के लिए देवता कहते हैं, हे नाथ हमको ब्रजवास देना। आज कंस विचार करता है 11 वर्ष होने को जा रहे हैं, 11 वर्ष का समय व्यतीत हो रहा। 6 दिन का था, मैंने पूतना भेजी, थोड़ा बड़ा हुआ संकट भंजन भेजा, तृणावर्त भेजा, अघासुर भेजा, बकासुर भेजा, धेनुकासुर भेजा। जितने गए एक भी लौट कर नहीं आए। आज कंस ने विचार किया, कहीं आकाशवाणी ने जो कहा था कि देवकी का अष्टम गर्भ, यही देवकी का अष्टम गर्भ तो नहीं है। आज अगर ये देवकी का अष्टम गर्भ है तो मैं अक्रूर जी को भेजकर इसको बुलाऊंगा मथुरा। अक्रूर जी को बुलाया, कहा महाराज हमारे निज महल में पधारो। आतिथ्य कर रहा, सम्मान कर रहा, माला पहना रहा। अक्रूर जी विचार कर रहे, इसके जैसा दुष्ट जिसने किसी के लिए जल का नहीं पूछा वो मुझसे कह रहा है मेरा आतिथ्य कर रहा है। और अक्रूर जी से क्या कहते हैं, महाराज क्या खाओगे? भोजन करोगे, जल पियोगे, फल लोगे अथवा दुग्ध लोगे? अक्रूर जी ने कहा नहीं भैया मुझे कुछ नहीं चाहिए। अक्रूर जी विचार करते क्या कारण है, इसके जैसा दुष्ट इतनी मधुर वाणी से बोल रहा है। थोड़ी देर बाद अक्रूर जी ने कुछ नहीं लिया। कंस ने कहा सुनो महाराज कोई बात नहीं, कुछ नहीं ले रहे, पर कान खोलकर सुनो, आपको मैंने किस लिए बुलाया? कहो। वृंदावन में जो बलराम और कृष्ण है, मेरी आज्ञा यहां से जाओ और बलराम और कृष्ण को छल पूर्वक वृंदावन से मथुरा ले आओ। धनुष यज्ञ के बहाने यहां मैं उन बालकों का वध कर दूंगा। जैसे ही अक्रूर जी ने सुना, आंखों में आंसू आ गए। कहा कंस मैं तो समझ रहा था तेरे जैसे दुष्ट की वाणी इतनी मधुर कैसे हो गई। तेरे जैसा दुष्ट कभी मधुर नहीं बोल सकता, पर आज तेरे जैसा दुष्ट मधुर बोल रहा था। मुझे संदेह तो पहले ही हो गया था, बिना स्वार्थ के तेरे जैसे दुष्ट कभी संबंध नहीं रखते किसी से। तूने आज तक मुझे नहीं बुलाया, आज बुलाया, तेरा पहली बार संदेश गया था। मैं समझ गया था निश्चित तौर पर इसने कोई हेतु से मुझे बुलाया। अक्रूर जी ने कहा कंस चाहे मेरे प्राण निकल जाए पर कान खोलकर सुन लेना, मैं वृंदावन बलराम और कृष्ण को लेने कदापित नहीं जाऊंगा। अक्रूर जी ने कहा सुन लेना, अगर नहीं गए तो हम मारेंगे। अक्रूर जी ने विचार किया, मरना तो है, यहां रहेंगे तो ये मारेंगे। अक्रूर जी ने विचार किया मरना है तो ऐसे मरो कि फिर मरना ही ना हो, क्यों ना वृंदावन चलो और जिनके दर्शनों के लिए बड़े बड़े योगी परमहंस यति मुनि तड़पते हैं, हिमालय में समाधि लगाकर बैठे, एक नक्षत्रिका का दर्शन हो जाए। उन बड़े बड़े योगियों को दर्शन नहीं हुए, हमारे लिए दर्शन होगा। कहा उनका दर्शन करके ही मरे। आज रथ में बैठकर श्री अक्रूर जी महाराज वृंदावन की ओर चले। आज वृंदावन में अपशगुन होने लगा। आज ब्रजवासी विचार कर रहे क्या हो रहा है, गाय रो रही, यमुना की लहर धीरे धीरे मंद पड़ गई। वृक्षों का जो गुंजार है, गुंजार शांत हो रहा है। आज हमारे ब्रजमंडल में न जाने किसकी नजर लग गई। और सायकाल की ऐसी ही गोधूली बेला थी, ठाकुर जी गैया चरा रहे थे और अक्रूर जी मथुरा से चले आ रहे हैं। रथ पर बैठकर अक्रूर जी को आते हुए देखा, ठाकुर जी दौड़ कर गए। अक्रूर जी ने लाला को देखा और दौड़ कर गए। नीचे अक्रूर जी उतर गए रथ से। ठाकुर जी ने जाकर अक्रूर जी के चरणों में साष्टांग लेट गए। कहा काका जी राम राम। अक्रूर जी रोने लगे। कहा लाला तू ही काका बन जाए, तू ही बाबा बन जाए, तू ही मैया बन जाए, तू जगत को पिता बन जाए। कहा का बने वो लाला? ठाकुर जी कहे काका जी सच कहूं, भक्त मोखू जा संबंध से पुकारन चाहे मैं वही संबंध से आए जाऊंगा। हमको जो बनाना चाहो, हम भगवान का भजन कर रहे हैं पर भगवान को भगवान मानकर, भैया भगवान से कोई संबंध बनाओ। ठाकुर जी आ गए। भाई नहीं है भाई बना लो, पिता नहीं है पिता बना लो। मीराबाई अपना पति मानती थी और पति बनकर प्रकट हुए अंतिम में द्वारिका में। और मीराबाई कहती थी गिरधर जन्म मरण को साथी,
इस जन्म का तो क्या चले, मृत्यु के बाद का भी साथी। गिरधर जन्म मरण को साथी, याए नाए विष्णु में दिन राती। भगवान से जो संबंध बना बना ले। आज कहा काका जी आपने मुझे अपना भतीजा माना तो मैंने काका मान लिया। आज हृदय से लगाकर बार बार अक्रूर जी कहते लाला मेरा मन तो कह रहा हो कि तो को प्रणाम कर लो, दंडोत कर लो। नहीं, आप मेरे काका हो, मुंह को दंडोत करोगे मुंह को अपराध लगे हो। ठाकुर जी कह रहे काका जी मुंह को पतो है आप वृंदावन क्यों आए। 11 वर्ष में आपको वृंदावन की याद ना आए, अब वृंदावन आए गए। बाबा आप मुंह को ले भी आए। बाबा ये ब्रजवासी मेरी प्राण है, ये मेरा जीवन है, ये मेरा सर्वस्व है। बाबा मुंह को सब कुछ छोड़ सकूं पर मैं ब्रजवासियों को ना छोड़ सकूं। बाबा मेरी मैया जसोदा को सब कुछ कही हो पर मेरी मैया से केवल एक बात उस मैया को कभी ना कहना कि कृष्ण जो है वो यशोदा का पुत्र नहीं है। क्यों? मेरी मैया अधीर रह जाएगी। आज सायकाल नंद महल में अक्रूर जी का प्रवेश हुआ, आतिथ्य हुआ। सायकाल बैठे हैं, नंद बाबा से कहा बाबा क्षमा करना, ना चाहकर भी मुझे कहना पड़ेगा आपका पुत्र जो कृष्ण है ना ये आपका बेटा नहीं है। केवल इतना कहा आपका पुत्र नहीं है। सुखदेव जी कहते हैं आसन पर बैठे थे सिंहासन पर, एकदम मूर्छा की अवस्था आई और जमीन पर गिर पड़े। बाबा धर्मज्ञ पुरुष विपत्ति में धैर्य नहीं खोता। आज आपको धैर्य नहीं खोना। आज ब्रज जो है ये डूबता हुआ जहाज है और इस डूबते जहाज के आप कप्तान हो। आपने अगर धैर्य खो दिया तो आज ये वृंदावन डूब जाएगा। बाबा ये कृष्ण आपका पुत्र नहीं है, ये देवकी वसुदेव का बेटा। नंद बाबा के नेत्रों से झर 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 नेत्रों से अश्रुपात होने लगा। नंद बाबा संभाल रहे अपने आप को। क्यों? धीरज धर्म मित्र अरुणारी आपतकाल परीक्षा। आज परीक्षा का समय है और बाबा विपत्ति को विपत्ति नहीं कहते, संपत्ति को संपत्ति नहीं कहते। विपदो नहीं भी विपदा, संपदो नहीं भी संपदा। जीवन में सबसे बड़ी विपत्ति जानते हो क्या? भगवान को भूल जाना जीवन की सबसे बड़ी विपत्ति है बंधु। और भगवान को याद रखना जीवन की सबसे बड़ी संपत्ति है। अगर उनकी याद है सब कुछ। बाबा ने कहा अक्रूर ये संदेश मुझसे तो कह दिया पर यशोदा से मत कह देना। क्यों? हमारो लाला यशोदा को प्राण है। सारे ब्रजवासियों को मथुरा ले जावे को संदेश दिया। ठाकुर जी गए, सारे वृंदावन ब्रज में हवा फैल गई। भैया मथुरा से कोई अक्रूर आयो है, हमारे लाला को लेके जाओ। मैया के ताई गए, मैया रोटी सिद्ध कर रही थी। ठाकुर जी के मैया सारे ब्रजवासी बालक मथुरा जा रहे हैं। मैया तेने मुझे आज्ञा दे दे तो मैं चलो जाऊं। तेने मुंह खुजा बेच दे, एक बार मुंह खुजान दे मैया। माँ ते जैसी लाला थी मैं जाऊं। मैया अधीर होकर रोने लगी। लाला तेने मुंह को छोड़ के चलो जा। मैया एक दिन रुको, परसों आ जाऊंगा। मैया के लाला मेरो हृदय कह रहा हूं तू परसों की कह के जाएगो, परसों तक लौट के ना आपको। लाला तू तो मेरो प्राण है। महाराज जी 9.5 लाख गैया है नंद बाबा के। विचार करिए 9.5 लाख गायों की सेवा करने के लिए कुछ नहीं तो कम से कम 2-4 हजार सेवक तो लगे होंगे। पर फिर भी माँ यशोदा अपने पुत्र के लिए गायों का दूध अपने हाथ से निकालती, माखन मिलोती। हमारो लाला आ रहा हो, लाला आ रहा हो। मैया रो रही है, माँ ने हृदय से लगा लिया। ठाकुर जी रो रहे हैं, माँ मैं हजारों जन्म भी ले लूं तो माँ के ऋण से कभी पूर्ण नहीं हो सकता। मैया मुझे कोई नहीं नचा पाया, मैं 84 लाख योनियों में मनुष्य को नचाता हूं, पर नाचे नंदलाल नचावे हरि की मैया। ठाकुर जी नाच रहे, मैया नचा रहे। भैया जीवन में कितने बड़े बन जाओ, बहुत बड़े अधिकारी बन जाओ, बहुत बड़े अफसर बन जाओ, पर एक बात कहूं, दुनिया में सब जगह आपको सलाम करा जाएगा, पर बच्चा जब माँ के पास जाता है तो माँ क्या कहती है? तू आ गया बेटा। बच्चा माँ से कहता है माँ मैं इतना बड़ा अधिकारी बन गया, दुनिया मुझे जी साहब कहती है, तू कह रही तू।
माँ कहती है दुनिया के लिए तू साव है, मेरे लिए तो मेरा बेटा है। भैया भगवान भी अपनी माँ के लिए रो रहे हैं। हमारी प्रार्थना है, माता पिता जीवन के सबसे बड़े भगवान है। चार मुख वाले ब्रह्मा जी का दर्शन तुमने नहीं किया। ब्रह्मा जी का काम है बनाना, जो काम ब्रह्मा जी करते हैं वही काम माँ कर रही है। ब्रह्मा जी बनाते हैं, माँ 9 महीने तक गर्भ में रखती है, शरीर जीव को पुष्ट करती है। सर्दी गर्मी बरसात सब सहती है, खुद गीले में सो रही, आपको सूखे में सुला रही, रात रात भर जागकर आपको पालती है। और वही बड़े बच्चे बड़े होकर माँ से कहें, माँ को मुंह पे जवाब दे रहे हैं, माँ ने तुम्हारे लिए सब कुछ लुटा दिया। माँ का दाय तो पिता से कई गुना बड़ा है। माँ की ममता कितनी बड़ी है। एक बार कहो माँ, मुंह खुल जाता है। माँ कहते ही मुंह खुल जाता है। और बाप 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 कहते ही बंद। जिसके आगे मुंह बंद हो जाए वो बाप, जिसके आगे मुंह खुल जाए वो है माँ। हर बात माँ से कह देगा, माँ है मेरी माँ है। माँ एक चपुरी कर देगी माँ के पास। माँ ही ब्रह्मा है, जो काम ब्रह्मा जी ने किया वही माँ का। पिता कौन है? भगवान नारायण का काम है महाराज जी सृष्टि का पालन। एक पिता से पूछो, सुबह से लेकर रात तक खेती कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, मेहनत कर रहा है, मेरे बच्चे अच्छा पढ़ जाएं, अच्छा लिख जाएं, अच्छा बन जाएं, कोई चिंता नहीं महाराज, अच्छे बन। दिन ना रात एक पिता को अपनी संतान की चिंता रहती है। और वही संतान पिता से कहे, तुमने हमारे लिए क्या किया, उस पिता के हृदय पर क्या बीतती होगी। पिता ही नारायण है। जिस दिन औलाद अपने माँ बाप को मुंह पर जवाब देती है, समझ लेना उस दिन तुमने मुखाग्नि दे दी उसको। तो शरीर जलाना है तो कभी भी जला देना, मुंह पर दे रहे हो उसको, खड़े हो मुंह पर जवाब दे रहे हो। माँ बाप जीवन की सबसे बड़ी दौलत है। तब तक तुम्हें कदर नहीं है। जिस दिन चले जाएंगे उस दिन तुम्हें याद आएगा, आज माँ होती। पूछो यजमान जी से, कितना अच्छा आयोजन हो रहा, बहुत आनंद है महाराज जी, आज माँ होती, आज भाई होता है। जब तक कदर कर लेना, नहीं चले गए उस दिन रोना ही याद रहेगा, कुछ नहीं बचेगा। ये औलाद माँ बाप के सामने खड़ी होकर उनको जवाब दे रही है, ये माँ बाप ने तुम्हारे लिए सब कुछ लुटा दिया। भगवान रो रहे हैं, भगवान की आंखों से आंसू गिर रहे, कर्ता विसंबर हो रहा है। माँ मैं सबसे ऊरण हो सकता हूँ, माँ के ऋण से ऊरण नहीं हो सकता। माँ तो माँ है। माँ से कहा, लाल माँ मैं वृंदावन छोड़ के जाऊं? मैया तू रोइए ना। मैया के, लाला तू मेरे प्राण ले ले, तू जाए और मेरे आंखों से आंसू ना गिरे। ठाकुर जी राधा रानी के पास गए, किशोरी जी हम वृंदावन छोड़ के जा रहे हैं, हम जाएं तुम रोना नहीं। किशोरी जी कहती हैं, नाथ प्राण मांग लेते तो दे देती, पर प्रियतम जाएं और मेरे नेत्रों से अश्रु ना गिरे, पर आपने मांगा है। किशोरी जी ने अपने हाथ में अश्रुओं को लिया है। महाराज जी किशोरी जी ने संकल्प कर दिया। त्रेता का भक्त थे लक्ष्मण जी, इन्होंने 14 वर्ष नारी और निद्रा का त्याग किया। पर किशोरी राधा रानी भगवान को वचन दे रही, जाओ अब जब तक ये राधा अपने कृष्ण से नहीं मिलेगी तब तक 100 वर्षों तक ना तो मैं रोऊंगी और न सोऊंगी। महाराज जी राधा रानी 100 वर्ष तक नहीं सोई। गोपियां कहती थी, श्री जी आज श्याम सुंदर हमारे स्वप्न में आए, हम माखन की मटकी लेके जा रहे थे, श्यामाजू हमारी मटकी को गिरा दिया, तुम्हें स्वप्न नहीं आया? श्री जी कहती हैं, गोपियों तुम धन्य हो। बोले क्यों? तुम्हें स्वप्न आते हैं। श्री जी आपको स्वप्न नहीं आता? किशोरी जी कहती हैं, सच बताऊं जिसे नींद आती है उसी को स्वप्न आते हैं। यहाँ तो प्रियतम जिस दिन से गए हैं उस दिन से नींद ही नहीं आ रही, तो स्वप्न कहां से आ जाए? आज सारा ब्रजमंडल मानो अनाथ जैसा लग रहा है। प्रातः काल हुई, भगवान बलदाऊ जी के साथ रथ में बैठे, नंद बाबा ब्रजवासी बालकों को मथुरा ले जा रहे, माँ को सांत्वना देने के लिए कि माँ को ये भरोसा रहे कि कृष्ण लौट कर आएगा। सारी गोपियां रथ के आगे लेट गई। अक्रूर, हमारी दृष्टि में तू अक्रूर नहीं है, तू क्रूर है, क्रूर। हमारे प्राण धन को हमसे छीन कर ले जा रहा है। पहले ये रथ हमारी छाती का विदीर्ण करके जाएगा, तब वृंदावन छोड़कर जाना। बंधु ठाकुर जी नीचे उतरे, गोपियों से कहा हमसे प्रेम करते हो? का इतना प्रेम करते हैं?
परीक्षा ले लो। कहा अगर हमसे प्रेम किया है तो मार्ग छोड़ दो। गोपियों ने एक बार विचार नहीं किया, मार्ग। इसलिए उद्धव से कहा उद्धव, गोपी प्रेम की ध्वजा आज भी द्वारिका में दिन में 6 बार ध्वजा बदलाती, किसी की याद नहीं आई। उद्धव जी से कहते उद्धव, गोपी प्रेम की ध्वजा आज मेरी द्वारिका के ऊपर सबसे ऊपर कुछ लहरा रहा है, तो ये गोपियों के प्रेम का चीर है जो ध्वजा बनकर लहरा रहा है। प्रेम प्रेम सबको ही कहे, पर प्रेम न जाने कोई। प्रेम में और प्यार में बहुत बड़ा अंतर है। प्रेम में आंसू बहते हैं और प्यार में खून बहता है। आप रोज अखबार पढ़ो, एक व्यक्ति ने, एक प्रेमी ने एक प्रेमी को मार दिया। ये प्रेमी नहीं है, ये सब प्यार करने वाली अंधी दौड़ है। गला काटने भी तैयार बैठे हैं। और आजकल तुम देख ही रहे हो क्या अंधी दौड़ चल रही है, पत्नी पति का मार रही है। क्या दौर आ गया था, कहां जा रहा है समाज। इसलिए ज्यादा ये जो हवा चल रही है, इस हवा से अपने बच्चा बच्ची को बचाओ। समय बहुत खराब है, इस साफे की लाज चली जाएगी। जिन बाप के बिना नमक नहीं डलता था सब्जी में, वो बाप से पूछो ऐसे बैठा है, क्या करूं मेरी छोरी ने मेरी सब लगा। ये जितनी बेटियां बैठी हैं ध्यान रखना, तुम्हारी डोली पिता हाथ पी लेकर के विदा करे वही दिन ठीक है। और खुद की इच्छा से गई तो यहां से भी हाथ गवाओगे, और जिनके यहां जा रही है वहां भी रोना है। पूछो उस बाप से कितने सपने सजोए थे, बेटी को विदा करेंगे, बेटी जाएगी। ऐसा कोई काम कर लिया अगर तुमने जीवन में, तो जीते जी बेचारा बाप किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं बचता। ये अंधी दौड़। इसलिए प्रार्थना है, ये बच्चा बच्ची के हाथ में तुमने छोटी छोटी उम्र में मोबाइल पकड़ा दिए। 10 साल के बच्चे के हाथ में मोबाइल पकड़ाकर तुम उसे 20 साल का बना रहे हो। तुम्हारी औलाद पर तुम्हारी इतनी लगाव नहीं है। वो हमारी बहन जी बैठी है, मैं आया तो मुझे किसी ने बताया उस बच्चे ने कक्षा 12 तक मोबाइल नहीं देखा। मैंने कहा आप कलयुग में देवता हो, मैं भी आपका प्रणाम। कहाँ गया वो बच्चा अमोल। इस समय में, इस अंधी दौड़ में ऐसे भी माँ बाप है। इतना कठोर जब तक नहीं बनोगे, नहीं तो आप तो सोच रहे हो आपने हाथ में दे दिया, धीरे धीरे बच्चा बच्ची बड़े हो रहे, माँ बाप कह रहे हम बच्चों के हाथ पीले करेंगे, हाथ पीले करेंगे। तुम करो हाथ पीले की तैयारी, बच्चे कहेंगे हम तुम्हारा मुंह काला कराएंगे। तुम पीले की तैयारी करो, हम काले की तैयारी कर रहे। वो भी भिड़े और तुम भी भिड़े हो। ये ध्यान रखना। हाथ में मोबाइल दिया, इतना तो है, इतना अधिकार तो है। कहां जा रही, किन से बात कर रही, आधी आधी रात तक क्यों जग रहे हो, किस ओर जा रहे हो, एक एक घंटा बाथरूमों में क्या हो रहा है लगे है, क्या है, कहां जा रहे हो। तुम्हें इतना अधिकार नहीं है। ध्यान रखना, जिस दिन उड़ गई उस दिन डरे रह जाओगे। सब पटेल साहब जितने कहते थे थू थू होई। इसलिए जितनी मैंने बैठी कल कथा विश्राम है, और दक्षिणा लेना मेरा अधिकार है। और अपने पिता से आज ही जाकर कहना चिंता मत करना, कितनी अंधी दौड़ आ जाए, आप जिस समय हाथ पीले करके विदा करोगे मैं उसी दिन घर से जाऊंगा, उसके पहले नहीं जाऊंगा। और ये जितने नौजवान साथी बैठे, इन बहनों को अभय दान दो, भयभीत मत करो। इस समय औलाद भी ऐसी, एक काला चश्मा लगा लिया, वो बकरों जैसे बाल कर लिए, खड़े बाल, आजकल देख रहे हैं, यूं बाल कर लिए, काला चश्मा लगा लिया, फटा जीन्स पहन लिया। माँ बाप ने एक हीरो होंडा दिला दी, मुंह में भर लिया गुटखा, और चौराहे पे खड़े हैं। कहा भैया हट तो जा यार, पुण्य का और कितने हट जाए। ये तुमने हीरो होंडा दिला के हीरो जैसी औलाद बिगाड़ ली, इसलिए उसको तो देख लो। जिनकी औलाद कुमार्ग पर चली गई उन माँ बाप को सूर्यास्त के पहले चले जाना चाहिए। गांधारी और धृतराष्ट्र युधिष्ठिर की रोटी खा रहे थे, नारद जी ने कह दिया तेरी औलाद, बिना पिता की औलाद के आगे जांग ठोकते थे। द्वारकाधीश ने कह दिया बिना पिता की औलाद के आगे तू जांग ठोक रहा है। ये जांग अगर जीते जी कुत्तों को नहीं खिला दी तो मैं भी द्वारकाधीश हूं। यही जांग कुत्तों का ग्रास बना तेरी। और क्या समय आया, तेरी औलाद ने बेचारों को रोटी नहीं दी और तू उनकी रोटी खा रहा। धृतराष्ट्र गांधारी, सूर्यास्त हो जाए इसके पहले दोनों गंगा जी में ऋषिकेश के आगे चले जाओ, वहां जाकर अपने शरीर को छोड़ो। क्यों? तुम्हारी औलाद को मार्ग पर चली गई, तुम्हें कोई कंधा देगा वो भी नरक जाएगा। इसलिए हमारी प्रार्थना है इस युग की दौड़ से अपने आप को बचा। केवल थोड़े दिन की
वासना की दौड़ है, कुछ नहीं है इसके अलावा रोना ही है साहब। हम तो महीने में 4 घर बदलते हैं, कल यहाँ से दूसरी जगह जाएंगे, फिर 7 दिन वहाँ डेरा डालकर फिर जाएंगे। और हमारे पास कई लोग आते हैं, अपने अपने रोना रोते हैं, ये है ये देख कर बेबीत हो जाते हैं, हो क्या रहा है, समाज कहाँ जा रही है, क्या होगा आने वाला समय। इसलिए भगवान अपने माँ बाप का आदर करते हैं। आप सदैव मंदिर जाते हो, स्वागत है, नहीं जा पाते अपने माँ बाप की सेवा करते हो। आप अगर माँ बाप की सेवा करते हो तो हम इस व्यासपीठ से आपको प्रणाम कर रहे हैं। आप इस कलयुग में श्रवण कुमार हो और आप गिरिराज जी की परिक्रमा लगाने हर महीने जाते हो, द्वादशी पे तिरुपति का दर्शन करने जाते हो, भागवत सुनने जाते हो, माँ बाप को रोटी नहीं दे रहे, उनकी नहीं सुन रहे, आप कितनी कथाएं सुन लेना, आपको कोई लाभ नहीं कथा था सुनने, आपको आने का कोई सार्थकता नहीं। आज ब्रज की गोपियों ने मार्ग छोड़ दिया और जैसे ही रथ आगे बढ़ा, राधा रानी मार्ग में आ गई, ठाकुर जी उतरी, श्री जी हे श्यामा जी हमको रोक में आई हो? नहीं नाथ, मैं आपको रोक में ना आई, तो आपने वचन मांगा तो मैंने आपको दिया, एक वचन मैं आपसे मांगना चाहती हूँ। क्या? हे श्याम सुंदर, आज के बाद बिना राधा रानी के बांसुरी मत बजाना। ठाकुर जी ने वेणु निकाली, किशोर जी के हाथ में दे दी, राधा अब ये बंसी तब बजेगी जब ये कृष्ण राधा से बजेगा। भगवान ने वेणु नहीं बजाई। चलिए ब्रजवासी भगवान की याद कर करके रोदन कर रहे हैं, आंखों से सुधार बह रही है, हमारे प्राण चले गए, हमारे जीवन चले गए।